समथिंग आ रही है, इसका मतलब ये हमारा एसी सप्लाई बोर्ड के अंदर इन हो रहा है। साथ ही साथ हम इसको चेक करते हैं क्या चार्जर के अंदर डीसी सप्लाई इन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो डीसी सप्लाई भी हम चेक करेंगे और डीसी सप्लाई भी हमारे बोर्ड के अंदर आ रहा है, यानी चार्जर के अंदर एसी सप्लाई भी इन हो गया और डीसी सप्लाई भी इन हो गया। बट चार्जर में 1% का कोई हलचल नहीं हुआ, ना फैन चला ना कुछ ना चला। सप्लाई हमने दे दिया और कोई इसकी ना शॉर्टिंग दिखा रहा है ना कुछ दिखा रहा है। अगर शॉर्टिंग होता तो सबसे पहले हमारी सप्लाई यहाँ नहीं आती। पहली नोट